आजकल सर्दी का मौसम है और मौसम में तेजी से तब्दीली आ रही है, जिसकी वजह से लोगों में खांसी जोर पकड़ रही है। खांसी है क्या? खांसी एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है। गले में और लंग्स में कोई तकलीफ हो तो खांसी आना शुरू हो जाती है। हम रोजाना दिन में बहुत दफा खांसते हैं, लेकिन बीमारी में खांसी की फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है। खांसी से बचाव के लिए सबसे पहले तो हम लोगों को अपने हाइड्रेशन लेवल को मेंटेन करना बहुत ज़रूरी होता है। अगर हम हल्दी लें, मुलट्ठी और सौंफ हम वज़न ले लें और नीम गर्म पानी में शहद मिलाकर इस तमाम सफ़ूफ को उसके साथ इस्तेमाल करें तो बहुत हद तक हम खांसी से बच सकते हैं।